वीडियो देखने से पहले और चैनल पर कमेंट करने से पहले इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों मैं शाहबाज आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं इलेक्ट्रिक पॉइंट में। फ्रेंड आज मैं आपके लिए माउस को रिपेयर करने की एक वीडियो लेकर आया हूं। फ्रेंड अगर आप माउस का इस्तेमाल करते हैं तो आपने देखा होगा कि कई बार हमारे माउस में एक क्लिक में 2 क्लिक होने लगते हैं और यह प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा इरिटेट करती है और माउस हमारे ख़राब होते रहते हैं और ये अधिकतर सभी तरह के माउस में यह प्रॉब्लम टाइम के साथ आ जाती है। तो फ्रेंड आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि इस प्रॉब्लम का मेन कारण क्या होता है और आप इस एरर को या इस खराबी को बड़ी आसानी से अपने घर पर किस तरीके से ठीक करें। इस वीडियो में मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यह जो माउस आज आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं यह जीनियस कंपनी का वायरलेस माउस है। तो चलिए सबसे पहले इसको ओपन करते हैं और आप स्टेप बाय स्टेप देख लीजिए कि मैंने इस माउस को किस तरीके से ओपन किया है। ये देखिए 3 बटन इसके अंदर लगे हुए हैं जो हमारे माउस में होते हैं। इसमें जो ये वाला स्विच है सबसे ज़्यादा चांस इसके ख़राब होने के होते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा काम हम इसी स्विच से लेते हैं। और ये हमारा लेफ्ट वाला बटन है और ये हमारा स्क्रॉल का बटन है। अब जो कमी होती है माउस के अंदर वो इन्हीं बटन के ख़राब हो जाने से होती है। तो या तो आप इन बटन को चेंज कर सकते हैं जो ख़राब है या फिर आप इसको भी रिपेयर कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस बटन को ही किस तरह से रिपेयर किया जाए। ये देखिए ये मेरे पास एक न्यू बटन है, मैं इसको भी इस माउस में लगा सकता हूं तो यह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। कभी कभार क्या होता है कि बटन बिल्कुल भी काम नहीं करता बटन दबाने से, तो उसमें सर्किट में भी प्रॉब्लम हो सकती है और बटन में भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो उस बटन को आप इसकी क्वांटिटी मेजर करके चेक कर सकते हैं। देखिए जैसे ही मैं बटन प्रेस कर रहा हूँ
मल्टीमीटर पर रीडिंग आ रही है और जैसे ही बटन पर उंगली हटा रहा हूँ रीडिंग गायब हो रही है, 1 लिखा हुआ आ रहा है, सर्किट ओपन हो रहा है। तो इस तरीके से आप बटन भी चेक कर सकते हैं कि बटन क्या ठीक तरीके से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। फ्रेंड ये हमारा बटन है और अब हम इसको ओपन करने वाले हैं और मैं इसको आपको ओपन करके समझाऊंगा कि क्या इसके अंदर प्रॉब्लम आ रही है कि यह डबल क्लिक कर रहा है। तो देख लीजिए कि स्टेप बाय स्टेप कि मैं इसको किस तरीके से ओपन कर रहा हूं। आप इसके अंदर देख सकते हैं कि जब हम बटन को दबाते हैं माउस के तो इसकी पत्ती नीचे आपस में मिल जाती है और कनेक्शन को क्लोज कर देती है, जिस तरीके से हमारा माउस वर्क करता है। लेकिन जो डबल क्लिक की इसके अंदर प्रॉब्लम आती है वह इसलिए आती है कि जब हम बटन को दबाते हैं तो पत्ती नीचे मिलती है लेकिन उसके बीच में कार्बन का डिपोजिशन हो जाता है, कार्बन डिपॉजिट हो जाता है, जिसकी वजह से वह डबल क्लिक करने लगता है। तो उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए आपको इसके अंदर जमा हुआ कार्बन को साफ करना पड़ेगा और जैसे ही आप कार्बन को साफ करेंगे वह प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी। और अब मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा कि उस कार्बन को किस तरीके से साफ किया जाए। इस कार्बन को साफ करने के लिए आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको थोड़ा सा पेट्रोल लेना है और इस स्विच को उसके अंदर डाल देना है 15 मिनट के लिए। और फ्रेंड यकीन मानिए इसको साफ करने से आपके माउस की डबल क्लिक की प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी।
तो फ्रेंड अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी प्लीज वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल से जुड़ रहना चाहते हैं और इस तरह कमाल की वीडियो अपने ईमेल पर मैसेज पर रिसीव करना चाहते हैं फ्रेंड, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, फेसबुक पेज को लाइक करना और इंस्टाग्राम पर हमको फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। अस्सलाम वालेकुम।